ओके सो विल टॉक अबाउट कि डिफरेंट एरियाज़ कौन से होते हैं डिसीज़ एंड उसमें क्या क्या मरमर्स आ रहे होते हैं और हमें किस तरह से हमें याद रखना है सबको। जो ऑस्ट्रलकेशन के एरियाज़ होते हैं वो एक राइट साइड पर सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस और लेफ्ट साइड पर सेकंड इंटरकोस्टल स्पेस से आपने स्टार्ट करना होता है। ऑल पीपल एंजॉय दी मनी एंड जो दी वाला एरिया होता है वो बेसिकली लेफ्ट लोअर पेरास्टर्नल बॉर्डर पर होता है। ये ट्राइकस्पर्ड एरिया होता है और जो ये इसी तरह से है एओर्टिक पल्मोनरी ई से मुझे याद नहीं है, ट्राइकस्पर्ड और एम से पर एपेक्स सारी होती है जो कि मिड क्लेविकुलर लाइन में होता है। स्टेनोटिक लेन्स ऑफ सेमिलिनर वाल्व्स गिव सिस्टोलिक मर्मर्स एस 3 एस पूरे हो गए और फिर आते हैं सेप्टल डिफेक्ट्स। सेप्टल डिफेक्ट्स भी सिस्टोलिक मर्मर्स देते हैं। ठीक हो गया। अब देखो बिल्कुल इसके ऑपोजिट आपने लाइन बनानी है कि स्टेनोटिक लेन्स जो थे सेमिलिनर वाल्व्स के वो सिस्टोलिक मर्मर्स दे रहे थे, लेकिन जो रिगर्जिटेंट लेन्स होंगे एवी वाल्व्स के वो सिस्टोलिक मर्मर देंगे। ठीक है। सो स्टेनोटिक सेमिलिनर सिस्टोलिक, रिगर्जिटेंट एवी सिस्टोलिक, वेयर एज बाकी वाले डायस्टोलिक देंगे। अब बेसिकली ये कॉन्सेप्ट जब आपने समझ लिया तो इसके बाद आपको ये लाजमी तौर पे पता होना चाहिए कि एक होती है S2 सेकंड हार्ट साउंड और एक होती है फर्स्ट हार्ट साउंड। सिस्टोलिक मरमर फर्स्ट हार्ट साउंड S1 और जो S2 होती है इसके दरमियान में सिस्टोलिक मरमर आ रहा होता है, जबकि जो डायस्टोलिक मरमर है वो S2 और S1 के दरमियान आ रहा होता है। ठीक है। इसे हमने किस तरह से याद रखना है कि डाया स्टार्ट्स विद S2 यानी डायस्टोलिक मरमर S2 के बाद होता है। ठीक है। अब एक और बात इंपॉर्टेंट जो है वो ये है कि लेफ़्ट जो एट्रिया होता है जब उससे ब्लड निकल के लेफ्ट वेंट्रिकल के अंदर जाना होता है तो माइट्रल वाल्व से गुजरता है और इसे हम डायस्टली कहते हैं। और जब लेफ्ट वेंट्रिकल से निकल के बाकी फिर अयोटा के ज़रिए बॉडी में जाना होता है तो एयोटिक वाल्व से ब्लड गुजरता है और इसे हम सिस्टली कहते हैं। अच्छा, अब जो मरमर्स हैं उनको हम इस तरह से क्लासीफाई करते हैं कि कुछ मरमर्स हैं जो कि सिस्टोलिक पीरियड में आ रहे हैं और कुछ डायस्टोलिक पीरियड में आ रहे हैं। ठीक है। ओके सो फर्स्ट ऑफ ऑल सिस्टोलिक मरमर्स या मिड सिस्टोलिक या इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर्स और दूसरी तरफ आ जाते हैं डायस्टोलिक मरमर्स। मैं इसे भी हाईलाइट कर लूँ। अब हम समझते हैं इन 2 पेजेस पर एक्चुअली लिखा क्या हुआ है। सबसे पहले आता है कि जो मिड सिस्टोलिक मरमर्स या इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर्स होते हैं वो किस किस चीज़ के होते हैं। वो एओटिक स्टेनोसिस, पल्मोनरी स्टेनोसिस, सेप्टल डिफेक्ट और एचओसीएम यानी लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी का मरमर होगा। अब जो एओटिक स्टेनोसिस का मरमर होता है ना, आप उसको किस तरह से डिफ्रेंशिएट करोगे पल्मोनरी स्टेनोसिस का मरमर से कि एओटिक वाला आपको राइट साइड पर सुनेगा। ठीक है। एओटिक स्टेनोसिस वाला राइट साइड पर आपको सुनेगा। अब जो एओटिक स्टेनोसिस का मरमर होता है इस तरह का मरमर होता है। अब देखो सारे हम सिस्टोलिक पढ़ रहे हैं तो S1 और S2 के दरमियान आने हैं, राइट। अब जो एओटिक स्टेनोसिस का मरमर होता है वो S1 के बाद आहिस्ता आहिस्ता ज़्यादा होगा और फिर आहिस्ता आहिस्ता कम होता है। ठीक है। और यानी क्रिसेंडो डी क्रिसेंडो मरमर होता है, कि उसकी पहली खूबी होगी। दूसरी खूबी उसकी क्या है कि S2 हमने बात की थी कि S2 जो होती है उसके 2 पार्ट्स होते हैं। ठीक है। उसका एक पार्ट होता है A1 और फिर दूसरा पार्ट होता है P2 और A2 होते हैं दोनों। ठीक है। सो A पहले आता है A2 एंड द सेकंड वन इज़ P2, लेकिन इसके अंदर पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग हुई होती है इन एओटिक स्टेनोसिस के P2 पहले आ रहा होता है और A2 बाद में आ रहा होता है। ठीक है। और इसके अलावा ये सबसे लाउड आपको सुनेगा मिड सिस्टोलिक वाले टाइम में। ठीक हो गया। अब हमने एओटिक स्टेनोसिस की बात कर ली, अब हम पल्मोनरी स्टेनोसिस की बात करते हैं कि उसका भी इसी तरह से होता है मरमर। ठीक है। और उसमें भी इस तरह ही होता है कि A2 होता है और फिर P2 होता है। उसमें बस A2 और P2 के दरमियान ज़्यादा गैप मौजूद होता है। ठीक है। और दोनों को हम किस तरह से डिफ्रेंशिएट करेंगे कि वो कहाँ पर सुनाई दे रही हैं। ठीक है। उसके बाद सेप्टल डिफेक्ट। सो वेट अ मिनट, लेट्स रिवाइज। एओर्टिक स्टेनोसिस में पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग थी। ठीक है। S2 स्प्लिट हुई है। पैराडॉक्सिकल स्प्लिटिंग का क्या मतलब है कि तरतीब ख़राब हो गई है और साथ ही साथ राइट साइड पर आ रहा है और क्रिसेंडो डी क्रिसेंडो है। पल्मोनरी स्टेनोसिस का मर्मर इज़ जस्ट लाइक एओर्टिक स्टेनोसिस का, विद द डिफरेंस कि इसके अंदर वाइड स्प्लिटिंग होती है कि इसके दरमियान ज़्यादा गैप होता है और इसके अंदर फिर पैराडॉक्सिकल नहीं होता। ठीक है। मैंने क्यों बोला कि इट इज़ सिमिलर टू एओर्टिक स्टेनोसिस, बिकॉज ये वाली चीज़ दोनों में मौजूद है। ठीक है। ओके हमने पहले 2 पॉइंट्स डिस्कस कर लिए। अब हम सेप्टल डिफेक्ट पर ESD पर जाते हैं। इसके अंदर वाइड फिक्स्ड स्प्लिट S2 का मौजूद होता है। ठीक है। और इस पर रेस्पिरेशन का कोई इफेक्ट नहीं होता। ये थ्रू आउट द इंस्पिरेशन एक्सपिरेशन उसी तरह मौजूद होता है। ठीक है। सो इस तरह से मौजूद होगा वाइड फिक्स स्प्लिटिंग ऑफ S2। HOCM या लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी का जो मरमर होता है इसको बेसिकली बस आपने डिफ्रेंशिएट ही करना होता है बाकी सारे मरमर से। तो आप क्या करा रहे हो, आप वेलसेल्वा मैनेवर करा लो या फिर एमाइल नाइट्रेट दे दो, ऑन स्टैंडिंग चेक कर लो। तो ऑन स्टैंडिंग जो होता है
ST स्टैंड्स फॉर स्टैंडिंग और बाकी VAST वास्ट। तो हम कहते हैं कि हम जो लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी का मर्मर होता है उसको हम डिफ्रेंशिएट करते हैं फ्रॉम अदर मर्मर्स बाय द हेल्प ऑफ वास्ट, वेलसेल्वा, अमाइल नाइट्रेट एंड स्टैंडिंग। अब जो स्टैंडिंग होती है उस पर HOCM का मर्मर ज़्यादा होता है और एओर्टिक स्टेनोसिस का डिक्रीज़ हो रहा होता है, अदरवाइज इट्स सिमिलर टू एओर्टिक स्टेनोसिस। अब some key points over here are कि डिक्रीज़ जब होता है प्री लोड का तो डिफरेंस बिटवीन एओर्टिक स्टेनोसिस एंड मैट्रल वाल्व प्रोलैप्स आपको पता लग जाता है, ठीक है। यानी कोई भी ऐसा फैक्टर जो कि डिक्रीज़ कर रहा है प्री लोड को, तो वो आपको फ़र्क बता देगा बिटवीन द मर्मर या द abnormality इन द हार्ट साउंड ऑफ एओर्टिक स्टेनोसिस एंड माइट्रल वाल्व प्रोलैप्स, क्योंकि एओर्टिक स्टेनोसिस वाली कम होगी और माइट्रल वाल्व प्रोलैप्स वाली ज़्यादा होगी। एंड डिक्रीज़ इन आफ्टर लोड जो भी चीज़ कर रही है वो डिफरेंस बता देगी आपको एओर्टिक स्टेनोसिस, माइट्रल वाल्व प्रोलैप्स और HOCM के दरमियान। ओके, अब बेसिकली जो क्लिक आ रही होती है माइट्रल वाल्व प्रोलैप्स वाले पेशेंट हार्ट साउंड में, इट मूव्स क्लोजर टू S1 ड्यूरिंग वेलसेल्वा और ड्यूरेशन ऑफ मर्मर भी इंक्रीज़ हो जाता है। HOCM वाले के अंदर इंटेंसिटी ऑफ मर्मर इंक्रीज़ होती है। आफ्टर लोड अमाइल नाइट्रेट के देने से कम हो रहा होता है, जिसकी वजह से एओर्टिक स्टेनोसिस का मर्मर ज़्यादा हो रहा होता है और साथ ही साथ कैरोटिड ब्रूई भी पाई जाती है एओर्टिक स्टेनोसिस के पेशेंट के अंदर, ठीक है। सिस्टोलिक मर्मर्स हमने देखा कि एओर्टिक एंड पल्मोनरी स्टेनोसिस, माइट्रल वाल्व प्रोलैप्स इन HOCM, माइट्रल रिगर्जिटेशन एंड ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन, VSD, PDA, एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट के अंदर मौजूद होता है। अब डायस्टोलिक मर्मर को देखें तो वो एट्रियल रिगर्जिटेशन, पल्मोनरी रिगर्जिटेशन, माइट्रल स्टेनोसिस और PDA के अंदर मौजूद होता है, ठीक है। ओके, यहाँ पर आई एम नॉट श्योर यहाँ पर PDA क्यों लिखा हुआ है। मैंने ये नोट्स अ वीक बैक बनाए थे और अब मुझे रियलाइज़ हो रहा है कि मुझे अगर मैंने अब भी इसे रिकॉर्ड ना किया तो जितना मुझे अभी याद है मुझे वो भी भूल जाना है बाय द टाइम आई ओपन इट फिर कभी। सो जो मुझे याद है वो भी क्या चीज़ है कि डायस्टोलिक मर्मर जो होता है इसने बेसिकली एओर्टिक रिगर्जिटेशन, पल्मोनरी रिगर्जिटेशन दोनों के अंदर अर्ली डायस्टोलिक मर्मर आपको सुनाई दे रहा होता है। देखो अभी डायस्टोलिक है तो S2 और S1 के दरमियान में होता है, ठीक है। अर्ली डायस्टोलिक का मतलब क्या है कि डायस्टली के स्टार्ट में ये ज़्यादा होता है फिर आहिस्ता आहिस्ता कम होता रहता है, ये डीक्रिसेंडो मर्मर होता है, ठीक है। और जब आप हैंड ग्रिप कराते हो उस पेशेंट से तो उसकी वजह से आफ्टर लोड और बैक फ्लो ज़्यादा हो रहा होता है तो ये मर्मर्स इंक्रीज़ हो रहे होते हैं। अच्छा, अब ये जो है इन दोनों के दरमियान आप किस तरह से, नहीं नॉट इन दोनों के दरमियान, एओर्टिक जो रिगर्जिटेशन का मर्मर होता है वो किस तरह से प्रोड्यूस हो रहा होता है, उसकी कॉज क्या होती है। उसकी कॉज होती है कि ईदर ड्यू टू द वेल्वुलर डिफेक्ट प्रोड्यूस हो रहा है या फिर ड्यू टू द रूट डायलेटेशन मौजूद है वो। अगर तो वेल्वुलर डिफेक्ट की वजह से है तो लेफ्ट साइड पर होता है, अदरवाइज़ वो राइट साइड पर होता है, ठीक है। अच्छा, अब फिर माइट्रल स्टेनोसिस का मर्मर जो होता है इसके अंदर एक ओपनिंग स्टैप मौजूद होती है, इसके अंदर प्री सिस्टोलिक एक्सेंचुएशन मौजूद होती है और मिड डायस्टोलिक मर्मर होता है, कम होता है फिर ज़्यादा होता है, ठीक है। ओके, और PDA का मर्मर इस तरह से मौजूद होता है। मर्मर फर्दर अगर हम देखेंगे, अगर आपको ये कहा जाता है कि कंटिन्यूस है और इंटरस्कैपुलर एरिया में भी मौजूद है तो वो कोअक्टेशन ऑफ एओर्टा की वजह से मौजूद होता है, ठीक है। ओके, अब हम बात करते हैं माइट्रल रिगर्जिटेशन और पल्मोनरी रिगर्जिटेशन के मर्मर की। जो माइट्रल रिगर्जिटेशन का मर्मर था वो आपको लेफ़्ट साइड पर सुन रहा था और जो पल्मोनरी रिगर्जिटेशन का मर्मर था वो राइट साइड पर सुन रहा था, ठीक है। लेकिन जो माइट्रल रिगर्जिटेशन का मर्मर है वो ज़्यादा होता है विद एक्सपिरेशन और जो पल्मोनरी वाला होता है वो ज़्यादा होता है ऑन इंस्पिरेशन, और ये दोनों हॉलोसिस्टोलिक मर्मर्स होते हैं, ठीक है। आई डाउट दिस वाली इन्फॉर्मेशन, सो लेट्स स्किप दिस, ठीक है। एंड टिल हेयर अगर कोई मैंने बात गलत बता दी होती यू कैन करेक्ट मी इन द कमेंट बॉक्स। आई जस्ट रिकॉर्डेड इट फॉर माई रिवीजन फॉर द नेक्स्ट टाइम टू मेक इट ईजी फॉर माई सेल्फ फॉर द नेक्स्ट टाइम।